لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. وقال عليه الصلاة والسلام: أشد الناس بلاء الأنبياء ثم الأمثل فالأمثل. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. اللہ رب العزت کی توفیق اور مہربانی اور اپنے بزرگوں کی دعاؤں سے سورہ بقرہ کی آیت مبارکہ تلاوت کرنے کی اور ایک حدیث مبارک کی تلاوت کی سعادت حاصل ہوئی. اللہ رب العزت نے یہ دنیا بالخصوص اہل ایمان کے لیے آزمائش، امتحان اور ابتلا کی جگہ بنائی ہے، اور اس دنیا میں اللہ نے ایک عجیب نظام رکھا ہے کہ جو جتنا اللہ کا پیارا ہوگا اس کی آزمائش اتنی زیادہ ہوگی. چونکہ یہ امتحان کی جگہ ہے اور جو اس میں کامیاب ہو گیا اس کا پھل ملے گا آخرت میں، تو آخرت میں تو جو جتنا مقرب ہوگا اس کے اوپر اتنی ہی نعمتیں اور نوازشات ہوں گی. اور وہاں پر جو جنت میں چلا گیا ہے، چاہے جنت کے نچلے درجے میں ہو، تو وہاں تکلیف، بیماری، ناگواری، مصیبت کا تصور بھی نہیں ہے. یہ جتنی بھی تکلیفیں ہیں یہ اللہ نے دنیا میں رکھی ہیں اہل ایمان کے لیے، اور جس کا درجہ ایمان میں جتنا بلند ہے، جس کا اللہ اس کے رسول سے تعلق جتنا زیادہ ہے،
تکلیف میں بھی اس کا درجہ اتنا بلند ہے، آزمائش میں بھی اس کا درجہ اتنا اونچا ہوگا، مصیبتیں بھی اس کے اوپر اتنی زیادہ ہوں گی۔ اس لیے اللہ نے اس دنیا کا نظام بڑا عجیب بنایا ہے۔ دیکھیے، ہمارا مزاج تو یہ ہے کہ ہمیں جس سے سب سے زیادہ محبت ہو اس کی راحت، اس کی آرام اور تکلیف سے بچانے کا سب سے زیادہ خیال ہمیں ہوتا ہے۔ اگر ماں باپ سے محبت زیادہ ہے تو ان کی راحت رسانی کا جذبہ اور خیال زیادہ ہوگا، بیوی بچوں سے محبت زیادہ ہے تو ان کی راحت رسانی کا خیال زیادہ ہوگا، اور انسان جس سے محبت زیادہ ہوتی ہے اس کی تکلیف دور کرنے کے لیے خوب کوشش کرتا ہے، اور اس کو آرام اور راحت پہنچانے کے لیے اپنا سب کچھ خرچ کرتا ہے۔ یہ تو دنیا میں ہمارا مزاج ہے اور محبت کا تقاضا ہے کہ جس سے محبت ہوگی اس کی تکلیف برداشت نہیں ہے۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ محبت بھی اور پھر ہم یہ برداشت کر لیں کہ اس کو تکلیف پہنچ جائے؟ اللہ رب العزت بھی جن بندوں سے زیادہ محبت کرتے ہیں تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کی تکلیف کو برداشت کر لیں؟ بات یہ ہے کہ دنیا کی تکلیف جو ہے اس کو برداشت کرنا، اس پہ صبر کرنا آخرت کے اونچے درجات کے حصول کا ذریعہ ہے، کہ جو دنیا میں جتنا زیادہ صبر کرے گا اور جتنی برداشت سے کام لے گا اور جتنا تحمل سے کام لے گا اس کا درجہ آخرت میں اتنا بلند اور اونچا ہوتا جائے گا۔ اس لیے ایک حدیث میں آیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب جنتی جنت میں چلے جائیں گے ہر ایک کو اس کے درجے میں بھیج دیا جائے گا، تو کچھ لوگ جو جنت کے نیچے تک درجے میں ہوں گے، آپس میں ملاقاتیں تو ہوں گی، اللہ کی طرف سے کوئی پابندی تھوڑی ہوگی، وہ جنت ہے، وہاں پابندیوں کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، تو نیچے درجے والے اوپر درجے والوں سے ملیں گے، ملاقاتیں ہوا کریں گی، دعوتیں ہوا کریں گی، سارے سلسلے چلیں گے، تو پھر ان کو یہ نظر آئے گا کہ اوپر والے درجے میں دنیا میں جو جنت کا اونچے کا درجہ ہے، اس اونچے درجے کے اندر وہ لوگ بھی ہیں جو دنیا میں بڑے غریب، نادار، مفلس تھے اور دنیاوی اعتبار سے اتنے کم درجے کے تھے کہ کوئی ان سے سیدھے منہ بات کرنا پسند نہیں کرتا تھا۔ اس لیے کہ آپ کو پتہ ہے کہ یہاں دنیا میں عام لوگ جو عزت کرتے ہیں وہ دنیا کی وجہ سے کرتے ہیں، مال زیادہ ہے تو عزت ہوگی، عہدہ زیادہ ہے تو عزت ہوگی، سب دنیا کی وجہ سے عزت ہے، اور جس کے پاس دنیا کم ہے اس کی عزت دنیا داروں کی نظر میں کم ہے۔ شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ، ان کا واقعہ لکھا ہے کہ کسی نے، بڑے آدمی نے، بہت مالدار آدمی نے دعوت کی اور سارے بڑے بڑے لوگوں کو بلایا، شیخ سعدی بھی بہت بڑے شیخ تھے، بہت بڑے عالم تھے، ان کو بھی بلایا، تو یہ بالکل ایسے کپڑے پہن کر گئے جس میں پیوند لگے ہوئے تھے۔ اب جب اندر داخل ہونے لگے شادی حال میں، تو وہاں پر وہ بڑا آدمی تھا، اس نے اپنے گارڈ کھڑے کیے ہوئے تھے، تو گارڈوں نے اندر جانے سے روک دیا کہ یہ فقیر آدمی اندر کیا کام ہے اس کا، یہاں تو بڑے بڑے لوگوں کو بلایا گیا، کسی فقیر کو تھوڑی بلایا گیا۔ انہوں نے بہت کہا کہ مجھے بھی دعوت دی، انہوں نے کہا نہیں،
चलो अपना काम करो, निकाल दिया, नहीं घुसने दिया। वो घर गए और घर जाने के बाद चूंकि बहुत बड़े आदमी थे, अल्लाह ने बहुत अच्छे अच्छे कीमती कपड़े भी दिए थे, तो बड़ा महंगा जोड़ा उन्होंने निकाला और वो महंगा जोड़ा पहनकर और फिर गए। अब जब गए, अब सब झुक कर मिल रहे हैं, अदब और एहतराम से मिल रहे हैं, इज्जत कर रहे हैं, एहतराम कर रहे हैं, रोकने का सवाल ही पैदा नहीं होता। अब खूब इज्जत हो रही है। खैर, बैठ के जब खाना शुरू हुआ, लोगों ने खाना प्लेटों में निकाला, खाना शुरू किया, तो शेख सादी ने वो खाना अपने कपड़ों के अंदर आस्तीन में और जेब में डालना शुरू किया, शॉपर में नहीं, डायरेक्ट कपड़ों के अंदर, कपड़ों को खिला रहे हैं। लोग देख के हंसने लगे कि पता नहीं दीवाने हैं, मजनून हैं, क्या हो गया इनको। किसी ने कहा ये क्या कर रहे हैं, पहचानते थे कि कपड़ों में खाना क्यों डाल रहे हैं, कपड़ों को क्यों खिला रहे हैं। उन्होंने कहा भाई बात ये है कि ये दावत मेरी नहीं है, ये दावत कपड़ों की है। मैं तो खुद भी पहले आया था, बस कपड़े पुराने पहने हुए थे तो मुझे घुसने नहीं दिया। अब अच्छे कपड़े पहनकर, कीमती कपड़े पहनकर आया, महंगे कपड़े पहनकर, तो अब बड़ी इज्जत हो रही है। तो कपड़ों की इज्जत है, कपड़ों की दावत है, कपड़े ही खाना खाएंगे, मैं नहीं खाऊंगा। तो लोग जो है अब दुनिया की वजह से इज्जत करते हैं, माल और दौलत, कपड़े, अच्छी चीजें, कीमती चीजें जिसके पास हो उसकी इज्जत है। तो मैं हदीस सुना रहा था कि वो जन्नती देखेंगे कि ऊपर वाले दर्जे में वो लोग जो दुनिया में बहुत ही कमतर थे, दुनियावी एतबार से लोग, कोई उनके सलाम का जवाब देना पसंद नहीं करता था, कोई उनसे सीधे मुंह बात करना पसंद नहीं करता था, और वो ऊंचे दर्जे में चले गए। जब मालूमात करेंगे, पूछेंगे, तो पता चलेगा कि भाई दुनिया में उनके ऊपर फकर व फाका भी आया, तंगदस्ती भी आई। और आपको पता है कि ये माली तंगदस्ती बहुत बड़ी आजमाइश है, बहुत बड़ी, छोटी नहीं, बहुत बड़ी आजमाइश है और बहुत सख्त आजमाइश है। इंसान माली तंगदस्ती की वजह से अपना मसलक भी चेंज कर लेता है, मजहब भी चेंज कर लेता है, दीन भी बेच देता है, और ये कोई ताज्जुब की बात नहीं है, एक आम सी बात है। इसलिए हदीस में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पनाह जो मांगी तो उसमें दो चीजों को साथ, एक साथ लेकर आए कि अल्लाह की पनाह मांगी, या अल्लाह मैं तेरी पनाह चाहता हूं कर्ज से और कुफर से। कर्ज और कुफर को जोड़ा, कर्ज के साथ कुफर का लफ्ज इस्तेमाल किया, कर्ज से भी पनाह चाहता हूं, कुफर से भी पनाह चाहता हूं। क्यों? मुहद्दिसीन ने लिखा इसलिए कि जब आदमी कर्ज में फंस जाता है और कर्ज बहुत चढ़ जाता है तो जाहिर बात है परेशान हो जाता है, और इतना परेशान होता है कि फिर कमजोर ईमान वाले अपना ईमान बेच देते हैं, कुफर को इख्तियार कर लेते हैं, कुफरिया काम कर लेते हैं, गलत कौल, गलत फेल, जो कुफरिया हैं वो इख्तियार कर लेते हैं। इसलिए माली तंगदस्ती को दूर करने के लिए, कर्ज की अदायगी के लिए, तो ये कर्ज जो है ये जरिया और सबब बन जाता है कुफर का। बहुत वाकयात हैं, अभी उसका वक्त नहीं, कि कितने लोग हैं बेचारे कहते हैं भाई बाद में तौबा कर लेंगे, देखी जाएगी, अभी तो अपना गुजारा तो करें, बीवी बच्चों का तो पेट भरें, हलाल हराम को किसने देखा है। तो ये हलाल हराम की तमीज जब खत्म हो जाती है तो ये कुफर का दरवाजा है, फिर आदमी कुफर की तरफ चला जाता है। इसलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कर्ज के साथ कुफर से पनाह मांगी। तो वो देखेंगे जन्नती कि ये तो दुनिया में बड़े बहुत ही कम इज्जत वाले थे, कोई इनकी इज्जत नहीं करता था, कोई सीधे मुंह बात नहीं करता था, पता चला कि इनके ऊपर दुनिया में तंगी आई, तकलीफें आई, फकर व फाका आया, मुसीबतें आई, लेकिन इन्होंने
अल्लाह की बारगाह में शिकवा शिकायत नहीं किया है। ये नहीं कहा कि या अल्लाह ये तकलीफें, आपने सुना होगा लोग कहते हैं कि जी सारी ये तकलीफें हमारे घर के ऊपर ही हैं, ये सारी बीमारियां हमारे ऊपर ही हैं, सारी मुसीबतें हमारे ऊपर ही आनी है। इस तरह के जो अल्फाज है ना, ये खतरनाक अल्फाज है। जब तकलीफ आए, मुसीबत आए, ये दुनिया है आती है, तो इंसान को क्या करना चाहिए? अल्लाह की बारगाह में शुक्र भी करना चाहिए, सब्र भी करना चाहिए। तकलीफ में भी शुक्र की जरूरत है। आप कहेंगे तकलीफ में किस चीज पे शुक्र करेगा? याद रखिए, जो आदमी अल्लाह का शुक्र करना चाहता है वो हर तकलीफ में शुक्र के हजारों पहलू निकाल सकता है। मैंने पहले भी सुनाया था कि एक शख्स मस्जिद में नमाज पढ़ने आया, जब निकलने लगा तो उसकी चप्पल चोरी हो गई। देखा, ढूंढा, नहीं मिली, नंगे पांव चल पड़ा घर की तरफ और क्या कह रहा है? या अल्लाह आपका शुक्र है, या अल्लाह आपका शुक्र है, या अल्लाह आपका शुक्र है। तो हर एक की समझ में तो आता नहीं। अब एक दोस्त को पता था कि इसकी चप्पल चोरी हो गई, वो कहने लगा, अल्लाह के बंदे, चप्पल के चोरी होने पे शुक्र किया जाता है क्या? माली नुकसान है तो माली नुकसान पे शुक्र थोड़ी करते हैं। तकलीफ के ऊपर, बीमारी के ऊपर, मुसीबत के ऊपर, नुकसान के ऊपर शुक्र नहीं किया जाता। ये तो क्या बार बार कह रहा है, या अल्लाह आपका शुक्र है, या अल्लाह आपका शुक्र है। उसने कहा, मैं माली नुकसान पर, चप्पल के चोरी होने पे शुक्र नहीं कर रहा, मैं तो शुक्र इस पे कर रहा हूं कि या अल्लाह सिर्फ चप्पल ही गई है, पांव से चलने की ताकत तो नहीं गई। चप्पल बड़ी कीमती होती, लाखों रुपए के जूते होते और पांव बेकार होते, चल नहीं सकता, तो क्या फायदा था उस चप्पल का? तो इस पे शुक्र कर रहा हूं, या अल्लाह शुक्र है चप्पल तो आ जाएगी, 1000 की, 2000 की, 4000 की, लेकिन पांव में चलने की ताकत तो है। तो जब आदमी तकलीफ और मुसीबत में शुक्र करना चाहे तो शुक्र के पहलू निकाल सकता है। देखिए एक और मिसाल दूं, एक आदमी बीमार है और बीमारी में फिर ये कहे, या अल्लाह आपका शुक्र है। अब हो सकता है किसी नादान की समझ में ना आए कि बीमारी पे शुक्र कर रहा है। बीमारी पे शुक्र करना तो वैसे ही गलत है, कुरान और हदीस के खिलाफ है। बीमारी, तकलीफ और मुसीबत पे शुक्र नहीं करना चाहिए, ये शुक्र की चीज थोड़ी है। शुक्र की चीज तो नेमत है, जब अल्लाह की नेमत मिले फिर शुक्र करें, तो बीमारी कोई नेमत थोड़ी है। लेकिन जब उससे पूछा किसी ने कि भाई किस चीज पे शुक्र कर रहे हो, उसने कहा, मैं इस पे शुक्र कर रहा हूं कि या अल्लाह मेरे ऊपर तो दो ही बीमारियां आई, ऐसे ऐसे लोग दुनिया में मौजूद हैं जिनके ऊपर दसियों बीमारियां हैं, मुझसे ज्यादा बड़ी बड़ी खतरनाक मोहलिक बीमारियों में मुबतला है, उस पे शुक्र कर रहा हूं, या अल्लाह इन बड़ी बीमारियों से तो आपने बचाया, बड़ी तकलीफों से बचाया। देखिए जब इंसान गौर करे, किसी पे तकलीफ आ जाए, अल्लाह ना करे, खुदा ना खास्ता, तो गौर करने से उसको अंदाजा होगा कि उससे बड़ी तकलीफ में भी बहुत से दुनिया में लाखों लोग हैं जो मुबतला हैं। आदमी को अपनी तकलीफ नजर आती है, लेकिन जब दूसरों की तकलीफ पे नजर करे और नजर आए और पता चले कि हाँ उसको तकलीफ मुझसे ज्यादा है, तो फिर इंसान को शुक्र की तौफीक होगी। इसीलिए हदीस में आया, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमाया, फरमाया कि दुनिया के मामले में अपने से कमतर लोगों को देखो तो शुक्र की तौफीक होगी, और दीन के मामले में अपने से बेहतर लोगों को देखो तो उसमें दीन पर अमल करने का जज्बा पैदा होगा और ज्यादा तरक्की होगी। क्या मतलब? देखिए एक आदमी के पास पुरानी सी मोटरसाइकिल है, बहुत पुराने मॉडल की, जो आए दिन खराब होती रहती है। अब वो तो देखकर शिकवा शिकायत में होगा, या अल्लाह मेरे पास इतनी पुरानी,
कोई अच्छी कंडीशन में भी नहीं, नई भी नहीं, गाड़ी तो सवाल ही पैदा नहीं होता। लेकिन अगर वो उन लोगों को देखे कि जिसके पास ये पुरानी भी नहीं है, साइकिल भी नहीं है, तो शुक्र की तौफीक होगी। कैसे भी तो लोग हैं, एक आदमी के पास छोटा सा घर है, शीटों का घर है या किराए का घर है, अपना है ही नहीं, तो वो उन लोगों को देख ले जो किराए का घर भी अफोर्ड नहीं कर सकते। ऐसे भी तो लोग हैं दुनिया में, वो किराया देने के काबिल ही नहीं है, जो महीने का 5,000 भी किराया नहीं दे सकते, उनको देखेंगे तो शुक्र की तौफीक होगी कि हम 20,000 तो दे सकते हैं। तो अपने से कमतर लोगों को देखेंगे जिनके पास दुनिया हमसे कम है, और हैं दुनिया में ऐसे लोग लाखों हैं, करोड़ों की तादाद में, कि जिनके पास खाने की चीजें हमसे कम है, पहनने की चीजें हमसे कम है, इस्तेमाल की चीजें हमसे कम है, हर चीज में हमसे कम है, उनको देखेंगे तो शुक्र की तौफीक होगी। और हम इसको देखेंगे, अच्छा मेरे पास तो इस मॉडल की मोटरसाइकिल है, उसके पास वो हो अच्छे मॉडल की, नए मॉडल की, उसकी हिर्स पैदा होगी, फिर वो ले ली, फिर गाड़ियों में हिर्स पैदा होगी। अच्छा मेरे पास तो इतनी पुरानी गाड़ी, उसके पास इतनी। अपने से जितने बुलंद को देखते जाएंगे, ऊंचे दर्जे वाले को, हिर्स बढ़ती जाएगी, शिकवा शिकायत बढ़ता जाएगा, दुनिया का लालच बढ़ता जाएगा, दुनिया की मोहब्बत बढ़ती जाएगी, और वो सारी जिंदगी इसी उधेड़ बुन में लगा रहेगा, परेशान रहेगा, दौड़ में लगा रहेगा, दौड़ में। अच्छा अब ये ले लूं, अब ये ले लूं, बस उसका जिसे कहते हैं मकसद मतमह नजर सिर्फ यही होगा कि बस अब ये ले लूं, एक चीज ले, अब ये ले लूं, फिर ये ले लूं, इसी में लगकर वो पूरी जिंदगी अपनी आखिरत को भूलकर दुनिया से चला जाएगा। इसलिए दुनिया के मामले में नजर होनी चाहिए अपने से कमतर लोगों पर। एक आदमी दीन के मामले में हम क्या करते हैं, ये 3 वक्त की नमाज पढ़ता है ना, कहता जी मैं उससे तो बेहतर हूं ना, वो तो 1 ही वक्त की पढ़ता है। हम उसको देख रहे हैं जो 1 वक्त की पढ़ रहा है, जो 2 वक्त की पढ़ रहा है, कहते हम बेहतर है ना उससे, तो अच्छे हैं। इसलिए क्या है, दीन के मामले में हम अपने से कमतर लोगों को देख रहे हैं तो दीन में पीछे होते जा रहे हैं, पीछे होते जा रहे हैं। भाई अगर हम 5 वक्त की पढ़ रहे हैं तो ऐसे लोगों को देखें जो हमसे ज्यादा नेकियां कर रहे हैं, इबादतें कर रहे हैं, अल्लाह की इबादत में लगे हुए हैं, ताकि मजीद इबादत की तौफीक हो। तो दीन में अपने से अच्छे और बेहतर लोगों को देखें और दुनिया में अपने से कमतर लोगों को देखें, तो इंशाल्लाह शुक्र की भी तौफीक होगी, सब्र की भी तौफीक होगी। अल्लाह की नेमतों पे जब शुक्र करेंगे तो शुक्र की बरकत से नेमतों में इजाफा भी होगा और बहुत सारी तकलीफों से, मुसीबतों से, टेंशनों से निजात मिल जाएगी। आज सारी टेंशन, सारी वो क्या, दुनिया है, दुनिया। देखिए बस एक बात याद रखें, अल्हम्दुलिल्लाह हम सब मुसलमान हैं और मुसलमानों का ये अकीदा है कि अल्लाह ने जिसकी तकदीर में जितना लिख दिया उसको उतना ही मिलकर रहेगा। याद रखें, इसमें दोनों बातें हैं, दोनों बताता हूँ। एक तो ये कि जितना अल्लाह ने मेरी तकदीर में लिख दिया उसमें से 1 रुपया बढ़ नहीं सकता है, इजाफा नहीं हो सकता, उतना ही मिलेगा, और उसमें से 1 रुपया या 1 लुकमा कम नहीं हो सकता है। अल्लाह ने मेरी तकदीर में जितना खाना लिख दिया है, जितने लुकमे खाने लिख दिए, जो चीज खानी और पेट में जानी लिख दी है, उतनी ही मुझे मिलेगी और मेरे पेट में जाएगी, उससे कम नहीं जाएगी, चाहे मैं ना खाना चाहूं तब भी वो जाएगी पेट में। याद रखिएगा ये बात। एक आदमी कह दे कि जी मैं नहीं खाता, मैं देखता हूं मुझे कौन खिलाता है, तो अल्लाह ने जो तकदीर में लिखा है ना वो पेट में जाकर ही रहेगा, चाहे किसी भी जरिए से जाए, किसी भी तरीके से जाए, खुशी से जाए, नागवारी से जाए, प्यार से जाए, मोहब्बत से जाए, डंडे से जाए, इकराह से जाए, वो जाएगा पेट में। ये अल्लाह की तकदीर है कि अल्लाह ने जिसके लिए जितने पैसे लिख दिए उतने ही मिलेंगे, ना उसमें कमी हो सकती है ना इजाफा हो सकता है, जितने लुकमे लिख दिए ना उसमें कमी हो सकती है ना इजाफा हो सकता है। जब तकदीर में अल्लाह ने ये लिख दिया तो फिर इसके लिए ज्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं।
कोशिश जरूर करें, आदमी काहिल ना बने। काहिली, सुस्ती, हाथ पे हाथ रख के पड़े रहना, मेहनत न करना, मेहनत से और काम से जी चुराना, ये अल्लाह रसूल की तालीमात के खिलाफ है। मेहनत करे आदमी, कोशिश करे आदमी, लेकिन ये यकीन रखे कि जितनी मेहनत करनी है वो तो करनी है, बस जो तकदीर में लिखा है वही मिलेगा, उसके ऊपर कनात करे, उसमें ज्यादा हिर्स ना करे, उसके लिए ज्यादा परेशान ना हो, तो बहुत सी तकलीफों से और बीमारियों से बच जाएगा। तो बात में ये अर्ज कर रहा था कि अल्लाह ने इस दुनिया को बनाया है आजमाइश की और इम्तिहान की जगह, और इम्तिहान और आजमाइश जो है वो दुनिया में काफिरों का कम होता है, मुसलमानों का ज़्यादा होता है, और मुसलमानों में भी दर्जा बदर्जा, जिनका दर्जा और मकाम अल्लाह के यहाँ बुलंद है उनकी आजमाइश भी बुलंद है, उनका इम्तिहान भी ऊँचा है, और जिनका दर्जा कम है उनकी आजमाइश और इम्तिहान भी कम दर्जे का है। इसलिए जितना ऊंचा दर्जा होगा उतनी आजमाइश ज़्यादा होगी, उसमें ज़रूरत है कि अल्लाह की तरफ से जब तकलीफ़ आए इंसान सब्र से काम ले और शुक्र से काम ले, तो उससे इंशाअल्लाह दुनिया के अंदर भी राहत मिलेगी, फ़ायदा होगा। अल्लाह ताला अमल करने की तौफीक अता करे।